आज हम आपको कोआला जो भालू जैसा जानवर दिखता है उसके बारे में कुछ रोचक तथ्य बताने जा रहे हैं। कोआला पेड़ों पर पाया जाने वाला एक जंगली जानवर है। एक बहुत ही विशेष प्रकार का जानवर है जो पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। कोआला की ऊंचाई केवल 23 से 35 इंच होती है और कोआला का वजन लगभग 4 से 15 किलोग्राम तक हो सकता है। कोआला प्रतिदिन लगभग 18 से 22 घंटे सोता है। यह जानवर शाकाहारी है और यूकेलिप्टस की पत्तियों से ही अपना पेट भरता है। कोआला अच्छे तैराक होते हैं। कोआला की रफ्तार 32 किलोमीटर तक हो सकती है।